सोचो, वार स्टार्ट होने से पहले ही कोई तुम्हारे आंखें फोड़ दे, क्या तुम फाइट कर पाओगे? एग्जैक्टली यही हुआ था 27 मार्च को। ईरान ने सऊदी अरेबिया के प्रिंस सुल्तान एयरबेस पर 6 मिसाइल्स और 29 सस्ते ड्रोन से अटैक कर दिया। रिजल्ट, अमेरिका के 3 एयरक्राफ्ट हिट हुए, जिनमें से 2 तो बोइंग E-3 सेंट्री एवैक्स एयरक्राफ्ट थे, क्योंकि ये हवा में उड़ता हुआ रैडर प्लस कमांड सेंटर होता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक एक एवैक्स डिस्ट्रॉय हो गया और दूसरा बहुत बुरी तरह से डैमेज हो गया। और ऐसे एक प्लेन की कीमत 26,000 करोड़ है। और दुनिया में ऐसे 30 एयरक्राफ्ट है, जिनमें से 17 ऑपरेशनल है। अब इनमें से 2 कम हो गए। मॉडर्न वॉरफेयर में अटैक सोल्जर्स पर नहीं, सिस्टम और विजन पर होता है। अगर इस बात पर एग्री हो तो लाइक करो, डिसएग्री हो तो कमेंट में फाइट करो।